तुसा ने वो सुबह फुट पाया हां बहुत भाई जी ये मतलब जेड़ा सारा खाना चेक करना खाना है या पाकिस्तान ते नाल माशाल्लाह इमरान जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सारे पैसा ठीक ठाक हो सो खैर हो खैरियत ना सो अल्लाह ताला सो अमान हो सो। अज जरा सैटरडे ना बड़ा सोहना मौसम है अज यूके ना और अज फोरकास्ट है नहीं कि सारा ऐसी है तूफान कदू कल संडे ना रखा सुना अश्विन तूफान केड़ा रखा ने तो बड़ी वैदर वार्निंग इशू हुई हैं लेकिन सैटरडे तक माशाल्लाह सुबह रौनक लई जबरदस्त सी ते नाल कोना साढ़े ए छोटा माशाल्लाह ते नाल भाजवेद कुधर आए आज फिर नाश्ता की आज सैटरडे आ आज का खासो पराठा ही खाना पापा जो तुम कुधर आए हो बलवेद आज वो बाजी तो नाले आने कोई नाश्ता सुबह फिर करना नाश्ता करने थे ना ना जी आज मैं तको पापा जो कहता मजाजन ढाबे पर ये सवेरे उठे ना सुरमा सकड़ा पवी बना पे सी इस मजाजन ढाबे पर आया पाई तो बड़ी चमकी तो आज ये पैरा पर तख्या ने ना तख्या रे खुशी लड्डू तको ये देखो गल ये है कि ये पेड़ा भरा आपको बाथरूम के असा जदों कुदा गए हो सारी चमक किसा तरह हाय हुई मजाजन ढाबे पर गए हो या कुदा उधर गए हो पाई मैं सेरा ढाबे गया एक बात तख्या दे कोई मतलब भरा कुछ रहा कुदा कोई वीडियो जी कौन फिलहाल तख्या बस ए पापा हमेशा चमकी दसने तो हूँ अस अलहमदुलिल्लाह आई गए कुछ जुलसा दोबारा मजाजन ढाबे पर अज एक नवा कैफ खुला चेक कराने पहलू लेकिन अस जुलसा तो नैक्सट डोर ही है एक नवा खुलिया तेरी नज़र पे मारी माशाल्लाह तो ये केड़ा जी शर्म हलाल ठीक है जी ये भी नाश्ता करने माशाल्लाह जबरदस्त हो गया तो मैं हूँ जुलिया नैक्सट डोर माड़ा प्रोग्राम आ जा रहे मजाजन ढाबे पर ए तको अंदर लगा ने पंजाबी म्यूजिक माशाल्लाह तो बाहर बने जा बड़ी सोहनी बनती भी लेकिन इस मतलब बारिश तो सब कुछ सजिया हुआ तो बंदा बैग जरा बाहर तो लिखी लाया ने बिजनेस यूजनिंग ओपन तो ए नाल नैक्सट डोर जरा ये केड़ा चेक कराने अच्छा ये माशाल्लाह एशियन केटरिंग है तो दस एरिया हूँ जुलिया मजाजन ढाबे अंदर आ तको चेक कराने आज का खाने तो इंशाल्लाह आई जाओ फिर आई गया जो मजाजन ढाबे माशाल्लाह अच्छा इन्हें ना सेटअप जरा ना बड़ा दस तको माशाल्लाह एंड जरा ए चीज़ है ना दिल पाकिस्तान तो नाल माशाल्लाह इमरान खान जिंदाबाद ये माई फेवरेट है माशाल्लाह ये ज़बरदस्त है पाकिस्तानी केक अपने मजा पाकिस्तानी केक ज़बरदस्त है चलो हूँ जन्ने पर माशाल्लाह चेक कराने जी सारा माशाल्लाह खाना आई गया निक्के ना पराठा पुत्र केड़ा पराठा ओपन ही ऐसा में लुक वाच हैंड्स डोंट बैनी साफ वाह माशाल्लाह आलू पराठा जो निकला मैं तुम्हारा सुना नासर आ गया माशाल्लाह सुनो जो साग नाल ही गया पराठा इसने नाल तो नाल ही आ गया सारे लोरी चले टी यस योर टी स्पेशल सो ये लोरी चने कुछ डिफरेंट स्टाइल बनती है भाई लोरी चने शोरे नहीं डिफरेंट लगता है हमारा फेवरेट है गन्ना सारा माशाल्लाह उन्हें खाने से ट्राई करसा है गया या नाल सोने स्टाइल से चाह आई है नाल थोड़ी चटनी के नाल है गया चार नाल लगे प्यारे प्यारे कप पार से दसा है इन्हें एज यूजल यार मैडम नोट जान है तको लाहौर का वेरिएंट तको सारे जब मसरत नज़ीर सारे लेजेंड माशाल्लाह ज़बरदस्त हूँ खाने ऐसे दस खाना है जब माशाल्लाह सारे आ गया सारा खाना चेक करना खाना है या इस साइड पे आ आलू पराठा ठीक है ये आलू पराठा माशाल्लाह आलू पराठा तो बस ये है दी ट्राई करने निकाल ट्राई करना साग तक ट्राई करो Sound is good. No good. Spicy. Spicy है ज़बरदस्त मटन पर ट्राई करो माशाल्लाह साग मैं तो साग जरा माशाल्लाह साग थोड़ा है थोड़ा देख सारे मर्च है ठीक ठाक मर्च है बाबे कैमरा दो इधर नहीं सी मर्चा पे है लेकिन मनो पहला पड़ाव के मर्चा नहीं खाना मर्चा ही लगना पूरा मुक्कर लगा सही गले लगना पे फिर ना सही लगा बिल्कुल मसला मैंने प्लेट पराठा से ट्राई करने हैं सारे दौरी चने के लिए उसको अरे बदल दौरी चने माशाल्लाह लगने बस होना चाहिए इसको
चलो ठीक है नहीं कि मतलब हम 100% बेस्ट डे मतलब नाइस डे ਇਹਦਾ ਸਾਹ ਜਿਹੜਾ ਤੜਕਾ ਤੇ ਆਇਆ ਇਜਾਦ ਕਰੇ ਸਾਰੇ ਉਹ ਮੱਚਾ ਦੇ अपने सारी देसी चाह देसी स्टाइल में देसी चाह सारी बस हम चेक करा सकते इंशाल्लाह चाह ब्रदर जवेद उन चेक कराने आलू का पराठा तकने आलू का पराठा ना स्वाद किया गया भाई गंदला साग हाय हाय वो मिर्चाइयाँ ठीक है चने टच कराओ चने के जी ठीक है छोले मर्चा ठीक है तेज ही अच्छा छोले जी मर्चा तेज है गंदला साग बहुत तेज है वो खाने बाहर है कम नहीं अगर छोटे हाउस फूड जबरदस्त चलो ये छोटा वाला खाना ना तो जबरदस्त खाना खाने इंशाल्लाह पिक्चर ट्राई कर सकते दो मंगाए और दस इंशाल्लाह पहले खाने पे मिलना ब्रदर जी जी ये पानी क्या मंगाए ने लाहर करे पानी से पता भाई तो सर वो सुबह फुट पाया हाँ फुट भाई जी ये बच्चा जेड़ा जड़ियां था खुश हो गई जाए खाना तो खैर है बजवेद अगर आप रोटी खाने पे हो ये जी पहला खा गया ਇਹਦੇ ਬੰਦਾ ਜੀ ਪਾਸ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮੂੰਹ ਪਏ ਮੈਂ ਕਲੋਜ਼ ਦੂੰ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਪਰ ਮੂੰਹ ਸੁਆ ਫੁੱਟ ਗਿਆ ਓਏ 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 ਐ ਮੰਗਾ ਤਾਜ਼ਾ ਪਾਣੀ ਹੁਣ ਤੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਪੀਸਾਂ ਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਸੀ इस तरह देसी चाय लग रहा है चाय मरचा नो फिर चाय मरचा फिर ये चाय मरचा नहीं आते तो चाय नहीं आता पूरी ठीक है देसी चाय चाय से गरम कप काफी बन गया बाल करे बस ओयो ये अल्लाह खैर करे क्या करने वाली तो मैं ना वो टेक्निकल नहीं कर रहा प्रेशर मारा सो इट्स नॉट माय फॉल्ट चलो ये बोले it's not a link नहीं because you know this thing did open and just jumped out no don't push it split the team तो सही है क्या जी जी पियो ना तो फिर चलो चाय माशाल्लाह मीठी है मरचा को क्या मीठी होनी ना या ऐसी वो भाई को दोबारा अल्लाह खाता में पराठे मरचा नहीं मरचा चटनी मरचा मैं चाहे मरचा मैं डरी गया नहीं 50 क्या सब पानी मंगाया सब पानी पीने ने होने सब पानी पीने ने होने ओ पानी पीना ना जी मेरी बच्चा तो दुनिया जानी हाय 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 पापा जो दाना बहुत असली मोहन है देखो पापा जो ग्लास ने वेट नहीं किया था कि किनो ए भैया ग्लास ने ग्लास वेट नहीं किया जी खाना सारा आ गया इधर भी आप रखा गया साग दे भैया वो भी आ गया साग को दादरो खादा भेदा वो ब्राई मारे आज खाना सारे से लिया नहीं मजा आया ठीक है वो आइडिया वो बच्चों को तो बस फर्स्ट टाइम होगा नंबर आया खाना खाता सब खाना फिनिश ना कर सके ये ना कर सके वो मच्छी लिया था सबको बची गया पराठा तो भी हमने पराठे की मछली सी समझे वो चाह पीने पे यानी कि इतनी मच्छियाँ नहीं खा सकता ओनर का प्लीज अदा समझना बैड रिव्यू ना देना लेकिन प्लीज तो वो चीज़ खा नहीं रही है उसका मकसद नहीं मैं ईटेबल ही नहीं सी इतनी मच्छियाँ साथ वो बस ना पूछो सारे बुरे हाल है चलो पापे नाश्ता किया लगा ऐसा ही ना वो क्या बने हो गए सब कुछ उठे रिया सब कुछ उठे रिया ये मच्छर दिया अच्छा पर वो हकीकत ने अज इतनी मर्चा नहीं आ सकी फर्स्ट टाइम जिंदगी ने इतफाक पे असा खाना नहीं खाता ये गल है पराठे बच गए आलू पराठा से काफ़ी मर्चा से माशाल्लाह रिव्यू आने से होना मिजाजन का पास लास्ट टाइम आए खाना नाइस
इस टाइम आया कैसी लास्ट टाइम पाए गया सी पाए थे तो मीठा का आलू की पराठा मंगाया था। पाई लास्ट टाइम पाए नमक ज़रा नमक ज़्यादा था। नमकीन से हाँ। वो खाली मसला सी बाकी बस्ता कम सारा इस बारी जो होया ना वो कम बड़ा खराब होया क्यों जी ये लगे फूड इसे स्पाइसी है Yeah, too spicy. वो स्पाइसी है Ah, क्या स्पाइसी ज़्यादा है पराठा के साग sag. साग स्पाइसी जी ना हाँ ना एक तो निक्का सारा आना पिया माशाल्लाह बहुत स्पाइसी सी चलो इंशाल्लाह नाश्ता हो गया अगर वीडियो पसंद आया लाइक और शेयर करना ना भूलिए अपनी दुआ रखे सतरिया की याद उन्हें तिरह जोड़ी पक्की पई जानी माशाल्लाह जल्दी यूट्यूब पर रिवाइज रहा मिल सके नवे वीडियो नाल या नवे नाश्ते नाल या नवे एडवेंचर नाल इंशाल्लाह उस कैंपिंग जहाँ कल आने पे बड़ा तूफान है कैंपिंग जरूर चेक करा इंशाल्लाह अपनी दुआ याद रखें जो इजाज़त खुदा हाफिज़ Tough is.